Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nitha Nanda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Binda Vanam Manoharam Vancha Kalpataru Vashyake Pasindu Pevacha Patitanang pavane bhavishnabhyo namo namaha Mukam karoti vachalang pangung langhaiti girim Yat ki patam hangavandi paramananda madhavam Brindahoi tulside bhoipiyahoi kesavasach Shnabhakti pade devi sattvatvai namo namaha Narayana namaskritta naranjaiva narottamam Deving Saraswating Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Katho Buddhish Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagodaranya Deyam Sada Paribhavagna Vavishchaduham Tithas padam siva virinchanutam saranyam Bhitatiham panotapal bhavadibhutam Bande mahapurusate charanaravindam Yat pada pallavanaka chandamani chataya Visvarajita gamapigabodushvadarshi Urnanuragarasa sagara saramurti Saradhika mahi kadam kipam karush. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ajanulambita bhujau kanaka bodhato Sankirtanai kapitaro kamala yutaksham Visham varo dija varo jugadharma palo Bande jagat priya karo karuna bhutaro Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Ram Ram Hare Hare Namami Gange Tava Padu Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Chadada Sinitam Bhavan Rupena Sada Naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tavam bhagam Narayana priyamananga madapaharam Varanasi purapati bhajavishyanatham Vagisha jishya padane Lakshmir jasya cha vakshase Yasyasthi hidaya sambhi tvam nishingam aham bhaji Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Aparadha sahasra sankulam patitam bhima bhavarna bodhari
agatim saranagatam hari kipaya kevalatma svatakuru aparad sahasra sankulam patitam bhima bhavarnavodari agatim saranagatam hari kipaya kevalatma svatakuru Gauriya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur, Jagat Guru Prabhupada ji ne bataye, Ananta Dev ka saath, Baddha Jeev, kisi bhi halat, nata jor nahi sakta. Gauriya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guru ji ne bataye, Baddha Jeev, किसी भी हालत से अनंत रूपी भगवान अनंत देव का साथ संयोग स्थापन नहीं कर सकता. इसीलिए भगवान गुरु रूप धारण करके बद्ध जीवों के सामने प्रकटित होते हैं. इसीलिए अनंत देव गुरु रूप धारण करके बद्ध जीवों के सामने उपस्थित हो जाते हैं. बद्ध जीवों का हरि भजन असंभव है. बद्ध जीवों का हरि भजन ऑलमोस्ट असंभव है क्योंकि जीव स्वतंत्र जीव स्वतंत्र है. जीवों को भगवान अपना लिबर्टी स्वतंत्रता दे के रखा है. जब भी जीव भगवान का नित्य सेवक है. इस जगत का साथ जीवों का कोई संबंध है नहीं. भगवान विभुचेतन आज जीव अनुचेतन. भगवान का साथ जीव का नित्य संबंध है. जीव भगवान का नित्य सेवक है. जड़ जगत का साथ कोई संबंध नहीं है जीवों का. फिर भी माया का असर ऐसा है कि ये जड़ जगत का साथ संबंध बना के जीव माया का अंदर फंस गया. जब भी जीवों का साथ जड़ जगत का साथ बद्ध जीवों का कोई संबंध नहीं है. फिर भी माया का साथ संबंध जोड़ के जीव फंसा हुआ है. और जिस भगवान का साथ नित्य संबंध है जो संबंध इच्छा करने से भी तोड़ा नहीं जाएगा. भगवान का साथ संबंध तोड़ने का इच्छा हुआ लेकिन तोड़ा नहीं जाएगा. ऐसा भगवान का साथ बद्ध जीव संबंध तोड़ के रखा है इच्छा करके बाहरी दृष्टि में तोड़ा नहीं जाए. भगवान विविचैतन्य जीव अनुचैतन्य. भगवान स्वराट वस्तु है स्वाधीन है. जीव भगवान का अधीन है. जब भी उसको भी स्वतंत्रता दिया गया है लेकिन जीव जो कर्मफल जो कर्म करता है उसका फल जो है भोगने के लिए फलदाता भगवान है. सो भगवानी भगवान का अधीन है जीव. और जीव ततस्था जीव होने के नाते जीव भगवान का ओर जा सकता है या तो माया का ओर जा सकता है भोग का ओर. इसीलिए जीव को ततस्था शक्ति बोला जाता है. ततस्थ अवस्था में जीव खड़ा नहीं हो सकता. पहले भी जीव तत्व में चर्चा हो चुका है. ये ततस्थ अवस्था ऐसा है. इस अवस्था में कोई जीव खड़ा हो नहीं सकता. या तो माया का ओर या तो भगवान भगवत का सेवा का ओर जाएगा. दोनों का बीच में ततस्थ अवस्था में खड़ा होना संभव नहीं. ये जीव का पोजीशन है. ब्रह्मांड भ्रमित को भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भक्ति लाता बीज. प्रभुपाद कह रहे हैं कि निर्भेद
ज्ञानी गुरु, कर्मी गुरु, योगी गुरु, व्रती गुरु, तपस्वी गुरु, ऐंद्रजालिक, ऐंद्रजालिक गुरु, इंद्रजाल प्रदर्शन कर सकता है ऐसा ऐंद्रजालिक गुरु, कपट गुरु, कभी भी गुरु पदवाच्य नहीं है, इसको गोरा गुरु बोला नहीं जाएगा। ये सब लघु है, ये सब जीवों का लिए उपदेष्टा बन के आए तो और भी खतरा खड़ा हो जाएगा। जीवों के लिए ये सब आदमी जो है निर्वेद ज्ञानी गुरु, कर्मी गुरु, योगी गुरु, व्रती गुरु, तपस्वी गुरु, अंद्रजालिक गुरु, कपट गुरु, ये कभी जीवों का उपदेष्टा नहीं बन सकता। ये आत्महिंसक है, अपना साथ हिंसा कर रहा है, अपना आत्मा का साथ हिंसा कर रहा है और जीवों का साथ भी हिंसा कर रहा है। हिंसा मतलब भक्ति का बात बोलता नहीं, भक्ति का मार्ग जानता ही नहीं, दिखाएगा कैसे। न ते विदु स्वार्थ गरी, न ते विदु स्वार्थ गतिम ही विष्णु, दूरा सयाज बहिरर्थ मान। ये इंद्रग्राम और मन बाहरी दुनिया में विचरण करने वाले, पांचाल भूमि में, पांचाल देश, शब्द पश रूप रस गंध, ये पांचाल देश इसमें विचरण करते रहते हैं। नौते विदु स्वार्थ गति में, ये जानता ही नहीं कुछ, इसका खुद का जानकारी है ही नहीं, भक्ति क्या चीज है, भगवान क्या चीज है, वो कैसे उपदेश करे, जीवों का सा हिंसा करेगा, उल्टा उपदेश देगा, अपना साथ भी हिंसा, आत्महिंसक, और प्रभुपाद कह रहे कि परहिंसक है। एकमात्र महाभागवत वैष्णव गुरु यही गुरु पदवाच्य है। ये जीवे अहेतु के दयामय, जीवों का लिए वैष्णव गुरु सबसे अच्छा, ये सबसे यही गुरु पदवाच्य है। अहेतु के दयामय है, परदुक्ष दुखी है, बद्ध जीवों का लिए हरिभजन सचमुच वाकई एक असंभव चीज है, फिर भी करना पड़े। याद है बहुत दिन पहले चर्चा किया था, को भवान उग्र रूपम, जो प्रश्न किया था अर्जुन भगवान को, प्रश्न किया था आख्या ही मे भवान उग्र रूपो नमस्तुते देव बरो प्रसीदो, विज्ञातुम इच्छामि भवंत माध्यम न ही प्रजा नामी तब प्रवृत्ति। इस समय अर्जुन घबरा गया था भगवान का विश्व रूप देख के, और प्रार्थना करते लगे। पहले तो प्रार्थना किया कि हमको दिखायो आपका ये समग्र रूप, दिखावा विश्व रूप, और बाद में अभी घबरा कर कह रहे हैं कि आख्या ही में को भगवान, आप कौन हैं, आप कौन हैं। आख्या ही में को भगवान उग्र रूप, उग्र मन भयभीत हो गया, उग्र रूप वाले आप कौन हो, देव बरो प्रसिद्धो, आप प्रसन्न हो जाओ मेरा ऊपर। और विज्ञातुम मिच्छामी, जानना चाहता हूं भवंत माध्यम, आप कौन हैं, आपका प्रवृत्ति क्या, क्या चाहते हो आप। अर्जुन जिज्ञास किया, प्रश्न किया, ये जो विश्वग्रासी उग्र मूर्ति, अर्जुन जब प्रश्न किया आप कौन हो, अर्जुन को ये प्रश्नों के द्वारा प्रेरित होकर भगवान उत्तर दिया है, विश्वग्रासी उग्र मूर्ति, मैं आपका अपरिचित नहीं हूं, आपका परिचित हूं, आप जानते नहीं हो मैं कौन हूं, मैं तो आपका सखा हूं, आप देखना चाहना मेरा विश्व रूप तो देखो। ये अनंत ब्रह्मांड में मैं सबका अपना आदमी हूं, सबसे अपना मैं हूं, यही भगवान। मेरा नाम है काल,
मेरा एक नाम है काल, महाकाल, मेरा नाम है महाकाल, काल ये महाकाल अर्थात इसको बोले जाता टाइम, समय, इसको बत्सर, मास, दिन, पल, दंडोपल, विपल ऐसा करके भाग किया गया, बत्सर, मास, बत्सर, मास, हफ्ता, दिन, घंटे, घंटा, धीरे धीरे भाग किया गया, खंड खंड समय, लेकिन भगवान अखंड काल है। ये जगत का रक्षा करना मेरा काम है, सृष्टि भी मेरा द्वारा ही, जन्म आदस्य यतो, जन्म आदि अश्यो, इसका सृष्टि, श्रुति और क्षय, क्षय रूप में मैं महाकाल हूं, क्षय करा मेरा काल है। और ये शक्ति बिंदु को धीरे धीरे मैया का कोख में मैं शिशु रूप में जीवात्मा को पैदा कर देता हूं, शिशु को बालक बना देता हूं, बालक को युवा बनाता हूं, टाइम इज नथिंग बाय मूवमेंट, युवक को वृद्ध अवस्था में ला देता हूं, वृद्धों को संसार में, शमशान में भेज देता हूं, जीवितों को मिटा कर, जीवितों को मौत के घाट में उतार देता हूं, पेड़ों का फल आता है, पेड़ सूख जाता है, मरता है, सब महाकाल महामृत्यु। मैं ये इसी कार्य में मैं व्यस्त हूं, सृष्टि स्थिति लय, आप मेरा प्रवृत्ति जानना चाहे ना, एक साथ एक स्तन जग, एक स्तम जगत कृष्णम, कृष्णम समग्र जगत को एक साथ देख लो, जो खंडो खंडो काल को देखा हुआ है, ये समग्र काल को खंड खंड रूप से आप देखा हुआ है, ये मर गया आज, वो मर गया काल, परसों वो मर गया, ऐसा करके देखे हो, लेकिन आज देखो अखंड काल का अंदर सारे मौत का घाट में है, सारे जो चीज हुआ है, जो चीज हुआ नहीं है, जो हो रहा है, तमाम आप अखंड काल का अंदर सब देख लो, सारे जगन निवास। अदृष्ट पूर्वम ऋषितोस्मि दृष्ट्वा भयेन व्यापितम मनो मे, बड़ा भयभीत हो गया, अदृष्ट पूर्वम, जो देखा ही नहीं कभी, ऐसा करके अर्जुन को भगवान दिखाना शुरू कर दिया धीरे धीरे। और जब अर्जुन कहे मैं भयभीत हो गया हूं, ये देखने का बिल्कुल इच्छा नहीं यार, इसका बात भगवान कह रहे हैं कि देखो नौ वेदो यज्ञाध्ययनैर न दानैर न क्रियाभिर न तपभिर उग्रै एवं रूपः शक्यो अहम् निलोके द्रष्टुम तद् अन्येन कुरु विरह, किसी ने देखा नहीं है, वेद अध्ययन, यज्ञ दान, क्रिया तप अभिरुग्रोई, तपस्या का द्वारा ये रूप देखना संभव नहीं है, ये आपको दिखा दे। भक्तिमठ कह रहे हे कुरुवीर, वेद अध्ययन, यज्ञ दान, क्रिया, उग्र तपस्या के द्वारा कोई भी आदमी मेरा आत्मजोग के द्वारा प्रकाशित ये जो विश्व रूप है, यह लोग दर्शन करने में समर्थ नहीं, किया नहीं, तुम ही एकमात्र हो जो दर्शन किया। जो सब जीव देव अवस्था लाभ करता है भजन करते कर आगे चलते चलते,
जो सब जीव देवा देव अवस्था को प्राप्त करते हैं वे लोग दिव्य चक्षु और दिव्य मन के द्वारा ये रूप का दर्शन और स्मरण करते रहते हैं। जड़ मध्य जड़ जगत में जो लोग मूरो प्रतीति में आबद्ध है माया में, ये लोग किसी भी हालत से ये रूप देख नहीं सकता। किंतु हमारा भक्त जो है, भक्त लोग जो है, ये मूढ़ता और दिव्यता भेद करो तो इसको हटाकर नित्य हमारा नित्य चित्तत्ते अवस्थितो, हर वक्त हमारा चिंतन में व्यस्त है, इसीलिए तुम्हारा नए तुम्हारा मापिक विश्वरूप दर्शन करने से भी ये लोगों का सुख नहीं पैदा होता, आनंद नहीं मिलता है। ये भक्त लोग हमारा तुम्हारा नए तुम्हारा मापी के विश्वरूप दर्शन करने का बाद भी ये लोग सुखी नहीं बनता, क्योंकि वो लोग चाहता है कि हमारा जो स्वरूप है नित्य स्वरूप भगवत स्वरूप है ये दर्शन करना चाहता है। इसका बाद भगवान प्रार्थना किया, चलो माते व्यथा मा च विमूढ़ो भावो दृष्ट्वा रूपम घोरम इद्रिक ममेदम, मेरा ये जो उग्र रूप भयंकर रूप देख के आपका अंदर में व्यथा ना हो, आपका हृदकंप नहीं हो जाए, पैदा नहीं हो जाए, और आपका लिए आशीर्वाद रहा मेरा, मा ते व्यथा मा च विमूढ़ो भावो दृष्ट्वा रूपम घोरम इद्रिक ममेदम, व्यपेत भी पितमनः पुनस्त्वं तदेव मे रूपमिदं प्रपश्य, यही घोर रूप भगवान कह रहे एतादृश ऐसा भयंकर रूप देख के तुम्हार कोई हृदय में व्यथा वेदना विमूढ़ भाव पैदा न हो जाए, तुम निर्भय हो जाओ प्रतिमना होकर, मेरा ये चतुर्भुज रूप मेरा जो स्वरूप है चतुर्भुज रूप पुनराय प्रकृष्ट रूप दर्शन करो। पहले तेनैव रूपेण चतुर्भुजेन पहले बोला, इसीलिए चतुर्भुज रूपे पहले दर्शन दिया। उसके बाद भगवान अर्जुन जब प्रकृतिस्थ हो गए उस समय द्विभुज बन के जैसे सखा जैसे ऐसा स्वरूप दर्शन दिया। भक्तिमय ठाकुर कह रहे यही घोर रूप दर्शन करके तुम्हारा हृदय में वेदना और विमूर भाव ना हो, और हमारा भक्त लोग जो है वो शांति प्रिय है, हमारा सच्चिदानंद स्वरूप दर्शन करने का आशा रखता है, ये विश्व रूप देखने के बाद इसको आनंद नहीं होता, ये लोग मेरा उग्र रूप दर्शन करके चित्त में शांति नहीं प्राप्त करते, बिल्कुल चाहता ही नहीं ये उग्र रूप दर्शन करने। किंतु मूढ़ बुद्धि जो लोग मूर्ख है ये विश्वरूप दर्शन करने को बहुमानन कर भगवान का विभूति दिखता है विराट विराट स्वरूप, ये मूरोधी जो है ये लोग ये विश्वरूप चिंतन चिंतन करने का ये ज्यादा आशा इच्छा रखता है बहुमानन करते हैं। अतः हमारा ये विश्वरूप संबंध में तुम्हारा कोई हृदय में पीड़ा विमूढ़ भाव ना हो, ये रूप आशीर्वाद रहा मेरा। विश्वरूप का साथ माधुर्य भक्त सकल काम विश्वरूप का साथ मेरा माधुर्य भक्त सकल का कोई संबंधों का प्रयोजन नहीं है, दरकार नहीं है। किंतु तुमने देखना चाहा इसीलिए दिखा दिया, और विशेष करके तुम मेरा लीला का पोषक सखा हो, मेरा हर लीला का उपकरण बन के तुमको रहना है, तुम सहयोगी बन के रहोगे। जब भी ये विश्वरूप कोई दरकार नहीं है मेरा भक्त लोगों का, लेकिन फिर भी आपको दर्शन कराया देखना चाहे, किंतु तुम मेरा लीला पोषक सखा हो, तुमको हमारा हर लीला का उपकरण का साक्षी बन के रहना है, तुम्हारा अंदर में ऐसा व्यथा उचित नहीं है प्राप्त करना।
ऐसा मापी भय परित्यक करके प्रतिमाना होकर नित्य स्वरूप मेरा जो है ये दर्शन कर लो। ऐसा करके भगवान अपना स्वरूप को दिखाए और अर्जुन ने पहले तो युद्ध का शुरुआत में बार बार बोला मेरे को युद्ध करने का इच्छा नहीं है, मैं इससे बढ़कर अच्छा है कि मैं भिक्षा करके जिंदगी गुजारा कर लूं। पहले बोला था अर्जुन जब शुरू हुआ था गीता, लेकिन कृष्ण किसी भी हालत से इसको अनुमोदन नहीं किया। अर्जुन बोले इसको खून खराबा करने से इकाटा पीटी ये सब मारामारी युद्ध क्षेत्रों में, इससे अच्छा है क्या मैं बाकी जिंदगी भिक्षा करके गुजारा कर लिया करूं। लेकिन भगवान ने इसका अनुमोदन नहीं किए, युद्ध का प्रेरणा दिया है। बाकी जो तमाम आदमी हैं उसका अंदर में ये भावना आता है कि भगवान ने युद्ध करने का प्रेरणा दिया, मतलब भगवान चाहता है कि ये सब लड़ाई हो जाए ये हो जाए, लेकिन ये बात ठीक नहीं है। भगवान ने अर्जुन का जो भिक्षा करने का जो विषय है ये पर अनुमोदन नहीं किया। कोई अगर कहे जो भगवान अर्जुन को ये अनुमोदन नहीं किया भिक्षा करके गुजारा कर लूं, भगवान बोला तुम्हारा युद्ध करना है, तो कोई आदमी सोचे कि महाराज युद्ध भगवान युद्ध चाहता है काटापीटी चाहता है वैराग्य का विरोधी है, ये आसार है, ये लोग गीता समझा ही नहीं, ये लोग गीता समझा ही नहीं। कोई अगर कहे ये भगवान वैराग्य वैराग्य का, अरे अर्जुन तो कम से कम वैराग्य दिखाया था तो मान लेते क्या हर्जा था क्या मुश्किल था, लेकिन भगवान वैराग्य का विरोधी नहीं है, ये अगर कोई समझे तो गलत है। भिक्षा करके जिंदगी गुजारा कर लेना ये वैराग्य का लक्षण नहीं है, तमाम रास्ता का भिखारी जो है ये वैरागी नहीं है, ये तो भिक्षा करके खाए भिक्षा करके गुजारा कर लेते हैं, क्या ये लोग वैरागी है? वैराग्य ऐसा सस्ता चीज नहीं है। अगर ऐसा होता तो वैराग्य विद्या निज भक्ति योगो शिक्षार्थमेकम पुरुषो पुराणो ये श्लोक नहीं आता। वैराग्य ऐसा चीज नहीं है रास्ता का तमाम भिखारी वैरागी बन के रह गया, ना ऐसा नहीं है। ये वैराग्य ये जो भाषा है इसका थोड़ा खुलासा होना जरूरी है। इंद्रियो ग्राह्य जो हमारा इंद्रियों से अनुभूति होने वाला वस्तु है प्रति आसक्ति शून्य, इसमें आसक्ति शून्य हो जाना इंद्रियों का, हमारा इंद्रिया जो है ज्ञानेन्द्रियो कर्मेंद्रियो इसके जो खिंचावट है विषयों का ओर विषयों का ओर इसका जो स्वाभाविक खिंचावट है इसमें आसक्ति शून्य हो जाना ये वैराग्य, ये कोई मामूली बात नहीं है, ये कोई मामूली बात नहीं है। कोई लौकिक कोई कारण है ये मर गया है इसका पिताजी अतः वैराग्य हो गया, इसका पत्नी मर गई वैराग्य, ये साधारण बात है, ये वैराग्य नहीं है, इसको वैराग्य नहीं बोला जाता है। या लौकिक कोई कारण से उपलक्ष्य कर किसी का दिल में थोड़ा समय के लिए वैराग्य पैदा हुआ, वैराग्य नहीं है। परम वस्तु जो ईश्वर है सा ईश्वरे परानुरक्ति भक्ति का डेफिनेशन है, भगवान में परानुरक्ति असंभव खिंचावट आकर्षण है, ये अगर हो जाए तो ये साथ साथ जड़ जगत का जो भोग वस्तु है इसमें आकर्षण छूट जाएगा, ये स्वाभाविक है, ये साइमल्टेनियस हो जाता है, एक ही साथ हो जाता है। भगवान में जब प्रीति होता है भगवान में जब खिंचावट होता है तो दुनियादारी का विषय का ऊपर स्वाभाविक रूप से
मन हट जाता है, रहता नहीं, आसक्ति शून्य वायु। सो भगवान में जो खिंचावट है, भगवान में जो आकर्षण है, इसके लिए जो जड़ जगत का विषय के ऊपर उदासीन हो जाना, आसक्ति शून्य बन जाना, हो जाना, यही वैराग्य पदवाच्य। ये युद्ध क्षेत्रों में, कुरुक्षेत्र युद्ध में आकर क्या अर्जुन का वैराग्य हुआ था? अगर ये प्रश्न आए, कुरुक्षेत्र युद्ध में आया है, आने का बाद अर्जुन का ये सब देखे, कुरुक्षेत्र युद्ध में पहुंचकर अर्जुन का क्या वैराग्य पैदा हुआ था? कदापि नहीं, बिल्कुल नहीं। अर्जुन का जो व्याधि है, बीमारी है, अर्जुन का जो बीमारी है, चिकित्सक है भगवान, अर्जुन का जो बीमारी है इसको पकड़ लिया, इसीलिए एक दब जोर से फटकार दिया, क्लैव्यम मस्मागम पार्थ, क्लैव्यम मस्मागम पार्थ, क्लैव्यम मस्मागम पार्थ न एतत्त्वई उपबद्धते, क्लैव्य कलमस क्षुद्र हृदय दौवल्य अज्ञान संगोह, ये सब बीमारी है अर्जुन का अंदर पैदा हुआ। अर्जुन अभी बद्ध भूमिका में दिखा रहा है भगवान, भगवान अर्जुन का बीमारी पकड़ लिया, ये कदापि वैराग्य नहीं है, ये क्लैव्यम अस्मागम पार्थ, क्लैव्य कलमस क्षुद्र हृदय दौवल्यम त्यक्तोत्तिष्ट परं तप, ये सब छोड़ के उठो, अज्ञान संग हो, ये भगवान ने चिकित्सा कर दिया। और अर्जुन जब बीमारी हट गया तो कहने लगे, यह हमारा जो मोह अवस्था है ये हट गया, विगत मोह लब्ध स्थिर, हमारा स्मृति वापस आ गया, हमारा रेशनैलिटी, हमारा जो विचार स्वाभाविक जो उचित है ये आ गया, हमारा अंदर में जो एक्साइटमेंट है, बेचैनी है, ये हट गया, मेरा जो संशय संदेह है ये भी हट गया। सो अर्जुन का अंदर में मोह स्थिति विभ्रम अस्थिरता बेचैनी और संशय डाउट्स, ये एक भी वैराग्य का अनुकूल नहीं है, वैराग्य पदवाच्य नहीं है, भगवान ने बीमारी पकड़ लिया। गीता का टोटल, गीता जो है तमाम दुनिया में मार्ग दिखाने वाले, टू रेगुलेट द होल सिस्टम ऑफ दिस वर्ल्ड ऑफ दिस सोसाइटी, इसे गीता का उपदेश है, धीरे धीरे कर्तव्य का उपदेश किया, गीता का बेसिक उपदेश यह है कि कर्तव्य का उपदेश करे, और भगवान का ये इच्छा नहीं कि सबको को लड़ाई लगा दे, किसी का अगर उल्टा विचार आया कि भगवान ने युद्ध लड़ाई लगा दे, बोले नहीं ऐसा नहीं, भगवान कुरुक्षेत्र युद्ध बंद करने के लिए अपना तरफ से बहुत प्रयास प्रचेष्टा किया है, लेकिन बाद में ये तैयार कर लिया भगवान जी, होना ही है, होने दो, जो होना ही है उसको होने दो, क्या करे, उपाय नहीं है, रोकने का कोशिश किए। और गीता का अंदर में ये विशेष उपदेश है जे हर जीवात्मा को, विशेष करके आदमी, पशु का क्या क्या कोई तो कर्तव्य है नहीं, तो विशेष करके सब कोई को अपना कर्तव्य में लगाना, अपना जो विशेष करके सब कोई को अपना अपना कर्तव्य में लगाना, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, बहुत चर्चा हो गया। तो किस किस का कर्तव्य क्या है, अर्जुन का कर्तव्य, अर्जुन का कर्तव्य है युद्ध करना, तो इसीलिए भगवान का ये विचार है, तो तुम्हारा कर्तव्य युद्ध करना, तुम युद्ध नहीं करके उल्टा रास्ता में जा रहे। गीता में कर्तव्य पालन करने का प्रेरणा है, और अंतिम में
गीता का उपदेश जो है यह तो है ही है, कर्तव्य प्रेरणा अंतिम में भक्ति योग का ज्ञान योग, कर्म योग, कर्म योग, ज्ञान योग, ध्यान योग, राजगो योग, अंतिम में भक्ति योग का बारे में उपदेश तो है ही है, इसका बारे में तो कोई शक है नहीं। धीरे धीरे तरक्की होते होते विशेष करके भक्ति का उपदेश दिया गया अंतिम में। और संजय अभी कह रहा है कि संजय उवाचो इति अर्जुनो वासु देवस तथोक्ता स्वकम रूपम दर्शयमास भूय आश्वासयमासो च भीतमेनम भूत्वा पुनः सोम वपुर महात्मा। संजय कहते हैं परम कारुणिक वासुदेव अर्जुन को ऐसा बोल के अपना चतुर्भुज मूर्ति का दर्शन कराया, सोम मूर्ति अर्थात पहले चतुर्भुज रूप दर्शन किया एवं सोम मूर्ति अर्थात द्विभुज हो द्विभुज होकर भीत माना अर्जुन को पुनराय आश्वासन प्रदान किया। ऐसा करके पहले आशीर्वाद किया भयभीत मत हो, इसका बाद धीरे धीरे चतुर्भुज रूप का दर्शन दिया, उसका बाद सोम मूर्ति जो है जो नित्य स्वरूप है सोम रूपम, सोम रूपम ये रूप दर्शन दिया भगवान अर्जुन को। अभी अर्जुन उवाच, अर्जुन कह रहे हैं कि दृष्टेदम मनुष्यम रूपम तबो सोमम जनार्दन इदानीम अस्मि संवृत्तः सचेतः प्रकृतिंगतः। अर्जुन कहते हैं जनार्दन तुम्हारा ये सौम्य मनुष्य रूप दर्शन करके मेरा अभी चित्त है स्थिर हो गया, मेरा चित्त का स्थिति स्थिर हो गया और पुनः मैं स्वप्रकृतिस्थ हो गया, अपना जो नॉर्मल सिचुएशन है उसी में पहुंच गया हूं। भक्तिमय ठाकुर कह रहे हैं श्री कृष्ण का परम माधुर्यमयी द्विभुज मूर्ति दर्शन करके अर्जुन कह रहे हैं कि जनार्दन तुम्हारा ये सौम्य मनुष्य मूर्ति दर्शन करके हमारा चित्त स्थिर हो गया एवं हमारा भक्त प्रकृति, हमारे जो भक्त प्रकृति है ये वापस आया। पहले भी शुरुआत में कह चुका कि अनंत देव का साथ बद्ध जीव का संबंध बनाना संभव नहीं है, अनंत जीव किसी भी हालत बद्ध जीवों का संभव नहीं है कि अनंत देव का साथ संबंध बना ले। इसीलिए गुरु रूप धारण करके आते हैं भगवान भी, या गुरु का काम कर रहे हैं द्विभुज मूर्ति, और कंपैरेटिव रिलेटिव वर्ल्ड देखने से भयभीत हो जाएगा आदमी, कितना विशाल है अनंत ब्रह्मांड, इसका सामग्री रूप, इसका सामग्रिक रूप जो है अर्जुन को भगवान दर्शन करा दिया, ये भयभीत होना स्वाभाविक है, उग्र रूप भयंकर रूप, और जीव क्षुद्र जीव है अनंत देव का साथ कैसे संबंध जोड़े। इसीलिए गुरु रूप धारण करके भगवान बद्ध जीवों के सामने उपस्थित हो जाते हैं और इसको संबंध ज्ञान दान करके भजन में लगा देते हैं, और रिलेटिव वर्ल्ड जो है अनंत ब्रह्मांड जय विशाल, एक एक बृहद वस्तु उसका साथ क्षुद्र वस्तु का तुलना किया जाए तो भयभीत हो जाएगा, कैसा भयंकर रूप है। अभी भगवान कह रहे हैं सु दुर्दर्शमीदम रूपम दृष्टवानोसी जन्ममो, भगवान कह रहे हैं कि ये जो रूप तुम देख रहे हो द्विभुज रूप सौम्य मूर्ति सु दुर्दर्शमीदम रूपम दृष्टवानोसी जन्ममो,
देवा ओपी अस्वरूप नित्यम दर्शन कांखी नहा, ये असंभव है, रूप का दर्शन करना असंभव है। सुदुर्दर्शम इदम रूपम, असंभव है। जो रूप आप दर्शन कर रहे हो अभी, सुदुर्दर्शम इदम रूपम दृष्टवान ओसी जन्ममो, जो रूप का आप दर्शन अभी कर रहे हो, स्वर्गलोक में देवता भी देवा ओपी अस्व रूपस्य, देवता लोग भी ये रूप का नित्यम दर्शन कांक्षिण, मेरा ये रूप का दर्शन करना चाहता है, ये देवता लोग भी। भक्तिवेन ठक कह रहे हैं, भगवान का कहना है कि अर्जुन तुम अभी मेरा जो स्वरूप स्वरूप दर्शन कर रहे हो, ता सुदर्शनीय ब्रह्मा रुद्रादि देवतागण भी नित्य रूप का, हमारा नित्य स्वरूप का, जो श्याम सुंदर स्वरूप का दर्शनाकांक्षी आशा रखते हैं। जद्व विषमादिशु विदुर विपश्यति नतवि नतव नखाग्रम रिचिम, ये सब रूप को साईपाद जी ने लिखा है, दर्शनाकांक्षी दर्शन कर नहीं पाते। अगर ऐसा प्रश्न किया जाए क्यों, क्या विशेष है इसमें, ये रूप गोस्वामी पाद लिखा है, यद्यपि समाधिषु विदुरपि पश्यति न तव नखाग्रमरीचिम इदमिच्छामि, ये जो श्लोक है अपूर्व, निशम्मत वाच्युत तदपि किपाद भूतवीचिम कृष्णदेव भवंत मंदे। ये जो मनुष्य रूप है भगवान ने प्रकट किया, ये तो नित्य स्वरूप है ही है, लेकिन ये किरूपे दुर्दर्शनीय क्यों, क्या कारण है, किस कारण है, कैसे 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 ये दुर्दर्शनीय हो गया, क्योंकि भगवान जब प्रकट लीला किया हर आदमी तो देखा भगवान, तो कैसे ये दुर्दर्शनीय हो गया, ये क्वेश्चन है। इसका बारे में भगवान मानो मानो कि भगवान कह रहे हैं कि इसका तत्व सुनो, किसलिए मैंने बोला था, किसलिए मैंने बोला था ये दुर्दर्शनीय सुदुर्दर्शमीदम क्यों बोला, इसका व्याख्या सुनो। हमारा ये सच्चिदानंद जो कृष्ण स्वरूप संबंध, ये दर्शक जो लोग दर्शन करते रहते हैं, ये लोग तीन किस्म का अनुभव है। आप तो कह रहे हो कि ये तो हर आदमी देख, ये हर आदमी दर्शन करते रहते, भगवान जब प्रकट विहार किया, जब गौरांग महाप्रभु प्रकट विहार किया, तो क्या बाजार का आदमी भी देखा, या बाजार में गया, दुकान में गया, इधर गया, नहाने गया, हर आदमी तो देखा, क्या विशेष है इसमें, ये तो हो सकता ना। इसका बारे में खुलासा कर रहा है भक्ति विनोद ठाकुर, बोले देखो जैसे मेरा कहना है कि जैसे चपाल गोपाल भगवान का जो पार्षद है, जो शिवास आदि भक्तबिंदु अद्वैत गोसाई लोग का दर्शन एक है, लेकिन चपाल गोपाल वो भी दर्शन करते रहते हैं, भगवान आते जाते, लेकिन चपाल गोपाल कार्तिक गौरांग दर्शन, क्या वास्तविक गौरांग दर्शन हुआ था, चपाल गोपाल जो गौरांग महाप्रभु को दर्शन किया था, क्या ये वास्तविक दर्शन हुआ था, भट्ट थारी लोग साउथ इंडिया में दर्शन किया था महाप्रभु के, ये भगवान का दर्शन हुआ था, जब ही वो लोग अस्त्र उठाकर मारने गया हैं, बुद्धिस्ट जो था वो लोगों का दर्शन हुआ था गौरांग रूप का चैतन्य महाप्रभु का, जब ही वो अमेध भोजन करने दिया प्रसाद का नाम पे। अर्थात बात ये है, हर आदमी का दर्शन एक नहीं है। भक्तिवेन ठाकुर कह रहे हैं ये सच्चिदानंद जो कृष्ण स्वरूप है, ये कृष्ण स्वरूप हर आदमी, भगवान जब प्रकट विहार करते हैं हर आदमी देखते हैं, लेकिन इसका अनुभव अलग अलग किस्म का होता है। यहां तक कि जब नकुल, जब ये जो
क्या ब्रह्मचारी उसका नाम है क्या क्या भूल गया, ये ब्रह्मचारी है क्या शुक्लांबर ब्रह्मचारी। शुक्लांबर ब्रह्मचारी जब भगवान का रासस्थली में रास देखना चाहा शिवासंगन में, भगवान ने एक जोर से फटकार लगाया, क्या समझते रखे हो तू, क्या समझ के रखे हो, क्या मेरा तुम दूध पीता बाबा हो, तुम दूध पीता बाबा हो, क्या दूध पीने से मैं मिल जाता हूं हैं, तपस्या करते हो, क्या समझ के रखे हो दूध पीने से मैं मिल जाऊं। जब महाप्रभु ने बताया असुरो तप करे ताहे की वा फल, महाप्रभु ने बताया असुरो तप करे ताहे की वा फल, असुर लोग भी तपस्या करते रहते हैं, असुरो तप करे ताहे की वा फल, असुर लोग भी तपस्या करते रहते हैं कि इसमें क्या हो आता जाता है, असुर लोग भी तपस्या करते रहते हैं इसमें क्या आता जाता है, ये तो कारण नहीं है तपस्या करने से मैं मिल जाऊं, ऐसा कोई विशेष तो है नहीं। भक्ति के द्वारा भक्त्या अहम एकया लभ्या, तपस्या करने से मैं मिल जाऊं ऐसा तो बात नहीं, कोई गारंटी नहीं है। असुरो तप करे, असुर लोग भी तपस्या करते रहते हैं, ऐसा कोई गारंटी नहीं है, ऐसा कोई तो गारंटी नहीं है तपस्या करने से मैं मिल जाऊं। महाप्रभु जी ने बताया शुक्ल ब्रह्मचारी, शुक्लांबर ब्रह्मचारी को असुर लोग ही तपस्या करते, क्या वो लोग को मिल जाए दर्शन हो जाएगा भगवान का, क्या समझ के रखे हो। तो चापाल बाल चापाल गोपाल का ऐसा जो शुक्लांबर ब्रह्मचारी का ऐसा फटकार दिया भगवान ने, तो ये समझो कि भगवान का दर्शन होने से विग्रह जगन्नाथ का विग्रह दर्शन करने बहुत आदमी जाता है, किसका दर्शन कैसा ये विचार होनी चाहिए, भजन का मुताबिक, भजन का मुताबिक दर्शन होगा। हर आदमी जगन्नाथ मंदिर में दर्शन करने जाते हैं जगन्नाथ जी का, क्या हर कोई का दर्शन एक है, एक तो नहीं है, एक जैसा तो नहीं है। भक्तों तो गए भगवान कह रहे हैं सच्चिदानंद कृष्ण स्वरूप, हमारा जो ये सच्चिदानंद, हमारा ये सच्चिदानंद कृष्ण स्वरूप संबंध में तीन प्रकार का अनुभव है जो दर्शन करते रहते हैं, एक है विद्वत प्रतीति, एक अविद्वत प्रतीति और जोक्तिक प्रतीति। अविद्वत प्रतीति जो है, अविद्वत प्रतीति जो है ये मूढ़ो प्रतीति, इसके द्वारा मानवगण हमारा नित्य स्वरूप को जरो धर्माश्रित तो मानता है, जैसे शिशुपाल है असुर, शिशुपाल भगवान का यज्ञ करता है, यज्ञ पुरुष कौन है, यज्ञ पुरुष तो भगवान है, विष्णु वही यज्ञ पुरुष, लेकिन यज्ञ करते रहते हैं, दान दक्षिणा करते हैं, वेदों का ऋचा पाठ करते सब करते हैं, लेकिन भगवान का नित्य स्वरूप का आदर नहीं है, ये मानते नहीं कि भगवान के नित्य स्वरूप देते, सबका सब दर्शन करते रहते सब कुछ, लेकिन इसका विशेष है ये मानते नहीं कि भगवान का स्वरूप नित्य है। तो ये अविद्वत प्रतीति अर्थात मूढ़ा प्रतीति के द्वारा मानवगण मेरा नित्य स्वरूप को जरो धर्माश्रित अनित्य बोल के स्वीकार करता है। इसमें क्या होता है, मेरा जो नित्य स्वरूप जो है इसका दर्शन करते हुए भी दर्शन नहीं हो रहा है, ये लोग मेरा नित्य स्वरूप का दर्शन करते हुए भी दर्शन नहीं कर रहा है, परम भाव मेरा दर्शन का, मेरा नित्य स्वरूप का जो परम भाव इसको समझ में नहीं आता। दूसरा है जोक्तिक बा दिव्य प्रतीति, दिव्य प्रतीति का बारे में ऐसा उदाहरण दिया था, क्या अर्जुन का जो आंखें हैं जिसका द्वारा अर्जुन हर वक्त दर्शन करते रहते हैं, विश्व रूप के लिए एक विशेष दिव्य रूप दर्शन दिया, दिव्य रूप दान किया था, हमारा जो गोश्वर्यमय स्वरूपी सामंदिक भाव निरुपाधिक चक्षु के द्वारा ये लक्ष्य करने का विषय, देखने का विषय नहीं है। और जरदर्शी जो मोटे मोटा आंखें हैं, जो स्थूलदर्शी है, मेरा ऐश्वर्य रूप दर्शन करने का
दर्शन नहीं कर सकता। जो चक्षु सोपाधिक है लेकिन स्थूल नहीं है, ये विशेष दिव्य चक्षु तेने तुमको दान कर दिया, तुम देखो मेरा भी स्वरूप, ऐसा भगवान ने बताया था। तो जोक्तिक प्रतिति जो है, ज्ञान अभिमानी पुरुष जो है, जोक्तिक बा दिव्य प्रतिति द्वारा ज्ञान अभिमानी पुरुष ओ देवतागण यही प्रतिति को जरो धर्माश्रित अनित्व मन मानते हैं, और विश्वव्यापी हमारा विराट मूर्ति, विराट मूर्ति के मूर्ति को विश्वातिरिक्त, ये एक्स्ट्रा कुछ है, विश्वातिरिक्त व्यतिरिक्त भावे व्यतिरिक भाव भावगत निर्विशेष ब्रह्म को नित्य तत्व याद करता है, और हमारा मनुष्यकार जो रूप है ये अर्चन का लिए, अर्चन का लिए ये ठीक जरूरी है, क्योंकि निर्विशेष ब्रह्म के मन टिकाना संभव नहीं, ठीक है अर्चन के लिए ठीक है। साधु का नाम हितार्थायो ब्रह्म रूप कल्पना अर्चन उपाय मात्र स्थिर करे, ये योक्तिक प्रतिथि, योक्तिक व दिव्य प्रतिथि द्वारा ज्ञानाभिमानी पुरुष और देवतागण ये प्रतिथि को जरो धर्माश्रित और अनित्य मानता है, हाय विश्वव्यापी हमार विराट मूर्ति को, और नहीं तो विश्वातिरिक्त व्यतिरिक्त हमारा जो भाव निर्विशेष ब्रह्म को नित्य तत्व मान के हमारा मनुष्य कार जो है ये जो रूप है इसको अर्चन उपाय, अर्चन का उपाय मात्र मानता है, लेकिन विद्वत्व तिथि के द्वारा हमारा यही मनुष्य रूप को साक्षात सच्चिदानंद धाम मानकर, ये मनुष्य रूप को साक्षात सच्चिदानंद धाम मान के चित चक्षु विशिष्ट भक्तगण हमारा साक्षात्कृति मेरा साक्षात्कार लाभ करते हैं, क्योंकि लोगों को मालूम है जैसे पितामह विश्व हर कोई देखा युद्ध के में कृष्ण को, लेकिन पितामह विश्व दर्शन किया, क्या दर्शन किया पितामह विश्व, पितामह विश्व युद्ध के में भगवान को देखा, लेकिन इसका अनुभव है ये साक्षात भगवान है। विद्वत प्रतिथि के द्वारा हमारा मनुष्य रूप को साक्षात सच्चिदानंद धाम मान के चित चक्षु विशिष्ट भक्तगण मेरा साक्षात्कृति मेरा साक्षात्कार लाभ करता है, ये रूप साक्षात दर्शन देवतागणों के लिए भी असंभव है, दुर्लभ है। देवतागणों के अंदर ब्रह्मा शिव हमारा भक्त है, विशेष भक्त है, अतएव इसी रूप को दर्शन करने के लिए लालायित होते हैं। देवतागणों में ब्रह्मा शिव हमारा भक्त है, अतः ये लोग मेरा ये रूप दर्शन करने के लिए आकांक्षा रखता है। तुम हमारा शुद्ध सख भक्ति आश्रय करके रे अवतीर्ण हुए हो, तुम मेरा शुद्ध सख भक्ति आश्रय करके रखे हो, इसीलिए हमारा कृपा के द्वारा विश्व रूपादि दर्शन करो तो नित्य स्वरूपेर सर्वश्रेष्ठ जानी पड़े। तुम जब भी तुमको विश्व रूप दर्शन कराया फिर भी ये विश्व रूप को तुमने अच्छा नहीं समझा, लेकिन मेरा नित्य स्वरूप को तुम अच्छा माना क्योंकि तुम भक्त हो, तुम मेरा शुद्ध सख भक्ति आश्रय करके अवतीर्ण हुए हो, इसीलिए मेरा कृपा के द्वारा विश्व रूप देख के तुम्हारा कुछ नहीं हुआ, तुम भयभीत हो गया, ये तुम्हारा इच्छा नहीं है सब देखने का, और जो कीजिए चलो देख लिया, हमारा कृपा से तुम विश्व रूपादि दर्शन करो तो करके भी मेरा जो नित्य स्वरूप सर्वश्रेष्ठ, तो मेरा नित्य स्वरूप सर्वश्रेष्ठ है ये जानकारी प्राप्त किया, ये जानकारी आपने प्राप्त किया, क्योंकि चैतन्य चरितामृत में ऐसा है कृष्णेर जते खेला सर्वोत्तम नरलीला नरबपु तहा स्वरूप,
कृष्ण का जितना सारे लीला है उसमें मनु चैतन्य चरितमृत में है, चैतन्य चरितमृत में है कृष्ण जत खेला सर्वोत्तम नरलीला। कृष्ण का जितना सारे लीला है उसमें सर्वोत्तम नरलीला। और नर बपू तहा स्वरूप, नर बपू इसका नित्य स्वरूप है, इसीलिए भगवान अर्जुन के कहे कि विश्वरूप देख के तुम्हारा मजा नहीं आया, संभव ही नहीं है, कैसे आते मजा तुम्हारा, तुम तो भक्त हो ना। ऐसा करके भगवान दर्शन दिए, सब कुछ किए, और इसके बाद ये जो नाहं वेदैर न तपसा न दानेन च चेज्जया सख्यो एवं विद दृष्टुम दृष्टवानसि जन्ममः, ये सब व्याख्या किया है। उसके बाद बताया भक्त्या तु अनन्यया सख्यो अहम एवं विद अर्जुनो ज्ञातुम दृष्टुम तत्तेन प्रवेष्टुम च परंतप। भक्त्या तो अनन्या, भक्त्या अहम एकया लभ्यो इत्यादि श्लोकों के द्वारा ये प्रमाण होता है भक्ति के द्वारा ही भगवान को प्राप्त करना संभव है, और किसी भी हालत भगवान को दर्शन करना संभव नहीं है। भक्त्या तो अनन्या शक्यो, भक्त्या तो अनन्या शक्यो अहम एवं विधो अर्जुनो, एकमात्र शुद्ध भक्ति के द्वारा ही मेरा ऐसा स्वरूप का दर्शन होना संभव है। भक्त्या तु अनन्या शक्यो अहम एवं विद अर्जुनो, और भक्ति के द्वारा जानकारी प्राप्त करने के बाद मेरे को ज्ञातुम दृष्टुम, भक्ति के द्वारा मेरे को जानकारी प्राप्त करता है, देखना संभव है, ज्ञातुम दृष्टुम च तत्तेन प्रवेष्टुम च, हे अर्जुन अनन्य भक्ति द्वारा ही यही रूपे मेरा जो स्वरूप है सौम्य स्वरूप इसका जानकारी होता है, तत्व तो जानकारी प्राप्त होता है, देख सकता है दृष्टो और साक्षात्कृत हो, मेरा साक्षात्कार संभव है, इसके अलावा और कोई रास्ता है नहीं। भक्ता तु अनन्या शक्यो, भक्त्या तु अनन्या शक्यो अहम एवं विध अर्जुनो ज्ञातुम दृष्टुम च तत्तेन प्रवेष्टुम परंतप। ये जो है मेरा अनन्य भक्ति के द्वारा ही संभव है, बाकी किसी भी हालत से मेरा ऐसा दर्शन संभव नहीं है, किसी भी हालत से। अभिमत ये है, विचार ये है, भक्तों का स्पृहनीय, भक्तों हर वक्त चाहते हैं वो परम परम भक्तों मेरा ये रूप दर्शन कर सकता है, और कोई नहीं, दर्शन करना संभव नहीं। अंतिम में भगवान ने बताया ये तमाम जो ये जो विश्वरूप वाले जो दर्शन है सब 11 स्कंध का निचोड़ है, विशेष है। इसमें भगवान कह रहे हैं मत कर्म कृत मत परमो मत भक्तो संगो वर्जित निर्वैरह सर्वभूतेषु यः स ममेति पांडव। क्या बताया? मत कर्म कृत मत परमो मत भक्त हो संगो वर्जित निर्वैरह
सर्वभूतेषु यः स ममेति पांडवः। हे पांडव, जो मेरा सेवा करते रहते हैं, हमको ही परम वस्तु बोल के जानकारी प्राप्त किया है, हमारा भक्त है, सर्व आसक्ति शून्य है, असर्वभूत में देश रहित ये व्यक्ति, ये भक्त जो है मेरे को प्राप्त करता है। हे पांडव, जो मेरा भक्त हमारा सेवा में लगे रहते हैं हर वक्त, हमको ही हमारा तत्व को ही परम तत्व बोल के जान के रखा है, हमारा भक्त है और सर्वत्व हर वस्तु में आसक्ति शून्य है, असर्वभूते देश रहित विदेश रहित है, तिनी आमा के ये व्यक्ति हमको प्राप्त करता है, बाकी नहीं है। ये मत मत कर्म कृत, इसके द्वारा क्या बताना चाह भगवान? ये जो मत कर्म कृत है, इसके द्वारा भगवान क्या कहना चाह? मत कर्म कृत, इसके द्वारा कर्म जो कसार उद्धार किया गया, तमाम आगे आगे जितना सारे उद्धाय बताया, इसमें जो जो विशेष है ये इसका निचोड़ है श्लोक में। मत कर्म कृत, मत परमो मत भक्त हो संगो वर्जित निर्वैर सर्वभूतेषु यः स मामेति पांडव, वो ही हमको प्राप्त करता है जो परम भक्त है मेरा। मत कर्म कृत, इसके द्वारा मत कर्म कृत, इस शब्दों के, ये शब्दों के द्वारा कर्म जो कसार बात उठाया गया। मत कर्म कृत, मेरा ही कर्म करो, जो भी कर्म करो मेरे लिए करो, मत कर्म करो, ये कर्म जो का विशेष है। तो मत कर्म कृत ये पद के द्वारा कर्म जोगों का सार बात उठाया गया। निर्वैर सर्वभूतेषु, ये पद के द्वारा ज्ञान योग का परम संवाद, निर्वैर सर्वभूतेषु पद के द्वारा ज्ञान योगों का परम संवाद है। सर्व या संग वर्जित शब्दों के द्वारा जोग मार्ग का मूल वार्ता उठाया गया। मद भक्तो, ये शब्दों के द्वारा भक्ति मार्ग में सर्वजनिन संवाद। मत परमो, ये शब्दों के द्वारा पराभक्ति व प्रेम भक्ति का जो गुरुतमो मर्मवाणी है ये प्रकाशित हुआ। धीरे धीरे ये खुलासा किया, इसीलिए मत कर्म कृत परमो मद भक्त हो सर्वसंग वर्जित हो निर्वैर सर्वभूतेषु यः स ममेति, वही मेरे को प्राप्त करता है, वही मेरे को प्राप्त करता है और कोई नहीं। यहां तक 11 अध्याय का समाप्त घोषणा किया गया। श्री व्यास विरोचितो श्री महाभारती सतो सहस्त्र संहिताय भीष्म पर्वणि, भीष्म पर्व में इति श्रीमद् महाभारती सतो सहस्रां, इति श्री महाभारती सतो सहस्रम संहितायां वैयासिक्यां भीष्म पर्वणि श्रीमद् भगवद गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायम योग शास्त्रे श्री कृष्णार्जुन संवादे विश्व दर्शन योगो नामो एकादशो अध्यायस्य अन्वयः समाप्तः। अपराध सहस्र संकुलं पतितं भीम भवार्णवोदरे अगतिम शरणागतम हरे
कृपया केवल आत्मस्वात कुरु वांछा कल्पतरुष के पास पतितानंग पावन वैष्णवभ्यो नमो। ये इंटरनेट का बहुत समस्या हो रहा है,